Hey guys, this is सार्थक and you are watching Modex Tech. So guys, आज की इस वीडियो में we will be talking about SSDs कि कौन सी SSD यार आपको बाय करनी चाहिए. Basically there are many types of SSDs which are available in the market. लेकिन आपको अपने नए अपकमिंग पीसी बिल्ड के लिए या फिर अगर आपको अपने पुराने किसी लैपटॉप के अंदर SSD लगानी है या फिर आपका पहले से पीसी बन चुका है, आपने हो सकता है SSD ना लगाई हो या फिर अपने किसी पुराने पोटैटो पीसी के अंदर SSD लगानी हो, तो इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे कि आपको कौन सी SSD बाय करनी चाहिए अपने पीसी के लिए. सो इस वीडियो में हम इसी चीज के बारे में बात करेंगे. चलिए दोस्तों फटाफट से इस वीडियो को हम शुरू करते हैं. सो गाइस यार, मेरे चैनल के ऊपर बात करी जाती है पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में. तो अगर आप लोगों का इंटरेस्ट है पीसी बिल्ड की वीडियोस देखने में, रिव्यूज देखने में, कीबोर्ड माउस वगैरह के इन सब अनबॉक्सिंग्स वगैरह देखने में मजा आता है, तो चैनल को करो यार सब्सक्राइब, साथ में दबाओ उस बेल आइकन को ताकि मैं फ्यूचर में जो भी नई कमाल की नई वीडियो डालूंगा मिल जाएगी आप लोगों को उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन. सो गाइस, अब बढ़ते हैं हमारे मेन टॉपिक की तरफ और बात करते हैं कि आपको कौन सी एसएसडी बाय करनी चाहिए. सो गाइस, अगर मैं बात करूं करंट मार्केट सिनेरियो कैसे चल रहा है, तो इस समय करंटली तीन तरह की एसएसडीज हैं जो कि सबसे ज्यादा लोग कंज्यूमर लेवल के ऊपर बाय करते हैं. तो एक एक करके हर एक एसएसडी के बारे में आप लोगों को बताऊंगा. तो सबसे पहले बढ़ते हैं हमारी सबसे पहले टाइप की एसएसडी की तरफ, जो कि होती है सेटा 3 टाइप की एसएसडी. 2.5 इंच की ड्राइव होती है. और बात करें अगर इस एसएसडी के बारे में, तो ये एक नॉर्मल वाली एसएसडी जो कि आप नॉर्मली देखते हो Amazon, फ्लिपकार्ट वगैरह के ऊपर जो सेल होती है, ये वही वाली एसएसडी है जो कि सेटा लेन के थ्रू हमारा डेटा ट्रांसफर करती है. और इसकी मैक्सिमम बैंडविड्थ जो होती है वो होती है 600 मेगाबाइट पर सेकेंड, जो कि लगभग अगर मैं प्रैक्टिकल यूसेज के बारे में बताऊं तो लगभग 500 तक ही टच कर सकती है. अगर थोड़ी और अच्छी वाली होगी तो हो सकता है थोड़ा 550 तक चली जाए. बट बेसिकली जितनी भी एसएसडीज होती है जो कि सेटा 3 पोर्ट के ऊपर वर्क करती हैं, उनकी मैक्सिमम बैंडविड्थ जाती है वो लगभग 500 मेगाबाइट तक चली जाती है. और ये वाली जो एसएसडी है, ये मैं जितने भी डेस्कटॉप यूज करने वाले जो लोग होते हैं उनको रिकमेंड करता हूं. जैसे कि पीसी रखा हुआ है मेरे पीछे, ये डेस्कटॉप वाला पीसी है, तो इसके अंदर आप इस ड्राइव का यूज कर सकते हो. डायरेक्ट सेटा पोर्ट से कनेक्ट करो और आपकी ड्राइव चलनी शुरू हो जाती है. और एनी डे चाहे वो किसी भी तरह की एसएसडी हो, भले ये सेटा 3 वाली एसएसडी हो, ये आपको ज्यादा परफॉर्मेंस देगी एक आपकी ट्रेडिशनल हार्ड ड्राइव के मुकाबले. जी हां, आपको उसके मुकाबले काफी ज्यादा स्नैपीनेस अपने सिस्टम के अंदर देखने को मिलेगी अगर आप विंडोज वगैरह उसके अंदर इंस्टॉल करते हो. तो अब बढ़ते हैं हमारी सेकंड टाइप की एसएसडी की तरफ, जो कि होती है M.2 सेटा एसएसडी. अभी जो M.2 सेटा एसएसडी होती है, ये भी हमारी सेटा लेंस के थ्रू डेटा ट्रांसफर करती है. बहुत लोग ये सोचते हैं कि यार M.2 स्लॉट वाली जो एसएसडी होती है वो काफी ज्यादा फास्ट होती है. तो जो मैं इसके बाद थर्ड टाइप वाली जो एसएसडी बताऊंगा ना, इसके बाद वाली, वो होती है काफी ज्यादा फास्ट. तो जो हमारी M.2 सेटा एसएसडी होती है, ये बिल्कुल सिमिलर होती है हमारे जो सेटा पोर्ट के थ्रू हम एसएसडी को कनेक्ट करते हैं जो कि 2.5 इंच वाली होती है, उसके बिल्कुल सेम होती है. आपको सेम बैंडविड्थ मिलेगी, सेम सेटा 3 पोर्ट के थ्रू वो डेटा ट्रांसफर करेगी, सेम बैंडविड्थ, सेम स्पीड्स आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी. कोई भी ज्यादा फर्क नहीं होता. बस जो फर्क होता है वो होता है फॉर्म फैक्टर का. अगर आपका जो मदरबोर्ड है वो M.2 स्लॉट को सपोर्ट करता है और अगर आप चाहते हो कि आपको थोड़ा नीट एंड क्लीन लुक अपने सिस्टम के अंदर मिल जाए, तो आप एक M.2 वाली सेटा बेस्ड एसएसडी बाय करके अपने सिस्टम के अंदर लगा सकते हो. तो फिर आपका ज्यादा वायर वाला झंझट नहीं रहेगा, सीधा प्लग करा और प्ले करा और आपकी एसएसडी वर्क करनी शुरू हो जाएगी. जबकि जो हमारी सेटा बेस्ड जो एसएसडी होती है जो कि 2.5 इंच वाली होती है, उसको कनेक्ट करना पड़ता है, फिर उसके अंदर पावर केबल लगानी पड़ती है, तो ये सब करना पड़ता है, तो थोड़ा केबल जनरेट हो जाता है जिसकी वजह से. तो अगर आप चाहते हो थोड़ा नीट एंड क्लीन लुक अचीव करना, तो आप इस एसएसडी को जाके यूज कर सकते हो. पर आजकल तो हमारे कई सारे लैपटॉप के अंदर M.2 स्लॉट्स हमें देखने को मिल जाता है. तो अगर आपके लैपटॉप के अंदर भी M.2 स्लॉट है तो आप जरूर से उसको यूज करो और उसके अंदर लगाओ अपनी एसएसडी और उसके अंदर अपनी विंडोज को इंस्टॉल कर लो, ताकि आपको काफी ज्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस हो जाए अपने लैपटॉप के साथ. अब तरह तरह की M.2 स्लॉट्स आते हैं और M.2 स्लॉट्स वाली एसएसडीज आती हैं. अब दूसरी तरह की M.2 एसएसडी कौन सी होती है, वो होती है हमारी थर्ड टाइप की, जो कि होती है यार M.2 NVMe एसएसडी. ये जो एसएसडी होती है, ये वन ऑफ दी बेस्ट स्पीड हमें प्रोवाइड करती है. अगर जब हम बात करते हैं डेटा ट्रांसफर की, ये जो इस टाइप की जो एसएसडी होती है M.2 NVMe बेस्ड जो एसएसडी होती है, ये हमें 4 गीगाबाइट पर सेकेंड तक की स्पीड्स अचीव कर सकती है. और अगर आप किसी अच्छी क्वालिटी और किसी अच्छे ब्रांड की, जैसे सैमसंग की जो ईवो वाली एसएसडी आती है, अगर आप उन्हें बाय करते हो तो वो एज हाईएस्ट 3 से लेके 3.5 GB पर सेकेंड तक की स्पीड्स हमें प्रोवाइड कर सकती है. जबकि अगर आप किसी नॉर्मल ब्रांड की लेते हो तो आपको 3 GB तक तो मिल जाएगा आराम से उसके अंदर भी स्पीड. जो M.2 NVMe SSD होती है ना, इसका जो डेटा ट्रांसफर होता है वो होता है PCI Express लेंस के थ्रू. ये जो
PCI एक्सप्रेस लेन के थ्रू डेटा ट्रांसफर होता है, इसी की वजह से हमारा जो डेटा ट्रांसफर की स्पीड होती है वो इतनी ज्यादा हो जाती है एज कंपेयर टू जो हमारा सेटा लेंस होती है उसके मुकाबले बहुत ही ज्यादा ब्लेजिंग फास्ट स्पीड हमें इसके अंदर देखने को मिल जाती है। और आपको तो पता ही होगा X570 मदरबोर्ड अब आ चुके हैं मार्केट के अंदर, और X570 मदरबोर्ड के अंदर हमें PCI एक्सप्रेस Gen 4 का सपोर्ट देखने को मिलता है। और आपको कई सारी SSDs ऐसी भी देखने को मिल जाएगी जो कि PCI एक्सप्रेस Gen 4 को सपोर्ट करती है। तो अगर आप वो वाली SSDs के अंदर लगाओगे तो आई एम श्योर आपको बहुत ही ज्यादा ब्लेजिंग फास्ट स्पीड देखने को मिलेगी। फुल पोटेंशियल आप अपनी SSD का निकलवा पाओगे और बहुत ही ज्यादा ब्लेजिंग फास्ट स्पीड में आप अपने डेटा ट्रांसफर उस SSD के थ्रू कर पाओगे। अब एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूं। तीनों तरह की SSDs तो मैंने आप लोगों को बता दी है। जो हमारी सेटा बेस्ड वाली जो SSD होती है उसके अंदर तो आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं आएगी, डायरेक्ट प्लग एंड प्ले वाला मामला, आपने प्लग करी, अपने मदरबोर्ड से कनेक्ट करी और आपकी SSD चल जाएगी। जबकि जो हमारी M.2 बेस्ड वाली जो SSD होती है उसके अंदर कई बार लोग बहुत ज्यादा गलती कर देते हैं, गलत M.2 SSD खरीद लेते हैं। उसके बारे में मैं थोड़ा सा आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूं। जो हमारी M.2 सेटा बेस्ड जो SSD होती है उसके अंदर अगर आप देखोगे तो आपको दिखेंगी दो नॉच, एक होती है M की और एक होती है B की। जबकि आपको जो M.2 NVMe SSD होती है उसके अंदर आपको सिर्फ एक ही नॉच देखने को मिलेगी जो कि होगी M की। तो ये चीज आपको अपने मदरबोर्ड के अंदर चेक करनी है कि आपके मदरबोर्ड के अंदर कौन सा स्लॉट दिया गया है। जो M.2 का स्लॉट मिलता है वो कौन सा वाला स्लॉट है, वो एक सेटा बेस्ड M.2 SSD का या फिर वो NVMe बेस्ड M.2 स्लॉट है। ठीक है, ये आपको चेक करना पड़ेगा। और एक काम की बात मैं आपको बता देता हूं, अगर आपके मदरबोर्ड के अंदर एक सेटा बेस्ड M.2 स्लॉट दिया गया है तो आप उसके अंदर NVMe M.2 बेस्ड SSD नहीं लगा सकते। जबकि अगर आपके मदरबोर्ड के अंदर एक NVMe बेस्ड M.2 स्लॉट दिया गया है तो आप उसके अंदर M.2 सेटा बेस्ड SSD लगा सकते हो। समझे? मतलब ज्यादा वाली जो स्पीड वाली SSD है जो NVMe, उसके अंदर आप M.2 जो सेटा बेस्ड वाली है वो लगा सकते हो। जबकि सेटा बेस्ड M.2 के अंदर आप NVMe नहीं घुसा सकते क्योंकि उसके अंदर नॉच वाला फैक्टर है ना, वो लगेगी ही नहीं भाई, फिजिकली वो उसके अंदर घुसेगी ही नहीं, लगेगी ही नहीं, तो चलेगी कैसे भाई मेरे। भले ही आप NVMe वाले के अंदर आप अपनी M.2 लगा दो सेटा बेस्ड वाली, लेकिन आपको स्पीड उतनी ही मिलेगी सेटा वाली। ठीक है, इसी हिसाब से इनको डिजाइन किया जाता है। अब और भी तरह की SSDs आती है, जैसे कि एक हमारी PCI एक्सप्रेस कार्ड के रूप में आती है एक SSD, एक आती है हमारी U.2 SSD, एक आती है हमारी M.2 PCI एक्सप्रेस SSD। तो और भी बहुत तरह तरह की SSDs आती है, लेकिन जो नॉर्मली बेसिक एक कंज्यूमर लेवल के ऊपर जो मेजॉरिटी ऑफ द लोग बाय करते हैं उन तरह की SSDs मैंने आपको बता दी है। आई होप कि आपके सारे कंफ्यूजन इस वीडियो के अंदर क्लियर हो गए होंगे। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर कर देना। मैं मिलूंगा आपसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।